हेलो गाइस, आई एम सैयद किरण। वेलकम बैक टू माय चैनल। तो गाइस, कैसे हो सारे? आई होप आप सब एकदम बढ़िया होंगे। तो गाइस, आज का जो मेरा कॉन्सेप्ट है वो है कुछ बर्ड एडिटिंग टाइप का। तो गाइस, अगर आपको मेरी एडिटिंग अच्छी लगे तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलते हैं अपने वीडियो की तरफ। तो गाइस, सबसे पहले तो आपने एक इस तरह का फोटो अपना क्लिक करा लेना है। उसका बैकग्राउंड यहाँ से इरेज कर देना है। इस ब्रश से आपने पूरा अपना एरिया सिलेक्ट कर लिया है जो आपको चाहिए। बाकी खुद ही ऑटोमेटिक कट आउट हो जाएगा। इस तरह से इसको भी सिलेक्ट कर लेंगे हम। जहाँ जहाँ पे ये ब्रश नहीं आया हुआ वहाँ पे हम खुद ही इसको मार लेंगे इस तरह से। ऐना के ऊपर भी नहीं आया हुआ तो यहाँ पे हम खुद ही मार लेंगे। हमारी पिक बिल्कुल अच्छी तरह से हो गई है। वो भी यहाँ से इसको जब सेव करेंगे तो ऑटोमेटिक इसका बैकग्राउंड इरेज हो जाएगा। देखिए गाइस, इसका बैकग्राउंड बिल्कुल अच्छी तरह से इरेज हो गया और मैंने अपनी शर्ट का कलर खुद ही चेंज कर लिया है। ड्रा के ऑप्शन में जाएंगे, फिर यहाँ से इसको सेव इमेज कर लेंगे। सेव इमेज करने के बाद बैक करेंगे, फिर दोबारा बैक करेंगे। पिक का बैकग्राउंड उठाएंगे, यहाँ से नीचे करेंगे। ये बैकग्राउंड है इसका। बैट फोटो के अंदर जाएंगे, अपनी पिक को उठाएंगे, ऐड करेंगे, इसके ऊपर सही तरह से एडजस्ट कर देंगे। हमने यहाँ से इसको टिक नहीं करना। अब यहाँ से प्लस के ऑप्शन में जाके ऐड फोटो के अंदर हम यहाँ से चले जाएंगे और फिर यहाँ से बर्ड का पीएनजी उठाएंगे। बर्ड का पीएनजी उठाने के बाद, और ये क्या हो गया, ये खराब हो गया, एक मिनट ज़रा। बर्ड के ऊपर यहाँ से इसको क्रॉस कर देंगे। अब इसको सही तरह एडजस्ट कर लेंगे और अब यहाँ पे जाएंगे और ऐड फोटो के अंदर यहाँ से चले जाएंगे। अब उठाएंगे यहाँ से बर्ड का पीएनजी ऐड। इसको सही तरह से यहाँ पे एडजस्ट कर लेंगे। यहाँ से इसका ऐसे कैपेसिटी को कम करेंगे ताकि हमें सही तरह से ज़रा पता लग जाए। तो यहाँ पे इसको बिठा देंगे, कैपेसिटी फुल कर देंगे और इसको दबाएंगे, ये खुद ही ऑटोमेटिक हो जाएगा। अपनी पिक को थोड़े से नीचे करेंगे ताकि उसके पंजे वगैरह नजर आए। अब यहाँ से हम इसको सिंपली ओके कर देंगे। ऐड फोटो में जाएंगे, पंजों के पीएनजी उठाएंगे, यहाँ से ऐड करेंगे, उसको अपनी पिक के ऊपर लगा देंगे। और गाइस, इसके बैकग्राउंड
गाइज ये मेरे इंस्टाग्राम का अकाउंट है, यहाँ पे मुझे फॉलो करें ताकि जल्दी जल्दी मेरे फॉलोअर्स बढ़ें। गाइज अगली बार मिलते हैं अच्छे कॉन्सेप्ट